यह हिंदुस्तान किसी के बाप की जागीर नहीं है। अगर इस पे आंख उठा के देखोगे तो उन आंखों को नोच लेंगे हम हिंदुस्तानी। हिंदुस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मेरे देशवासियों, मैं गायक सरवन आजाद आपसे एक गुहार लगा रहा हूँ कि चाइना के सारे सामानों का बहिष्कार करें। उन सालों का कोई सामान न खरीदे, देश के जवानों का